हेलो दोस्तों, राधे राधे, गुड मॉर्निंग। आज सोच रही हूँ एक वीडियो बनाने के लिए, ब्लॉगिंग वीडियो। मुझे आता नहीं लेकिन कोशिश करती हूँ। ये सीख ली हूँ, इससे देखती हूँ आता है। आप लोग सपोर्ट करिएगा, ठीक है? हमारा वीडियो देखिएगा। लेकिन हो जाए तो बढ़िया है। मेरा छींक ही नहीं आता, लेकिन छींक नहीं आया। आंसू आ गए लेकिन छींक नहीं आ रहा है। फिर से ट्राई करती हूँ। नहीं हो रहा है, कुछ और ट्राई करती हूँ। हो ही नहीं रहा, मेरे छींक ही नहीं रहा, पूरा नाक वो हो गया, लेकिन हो ही नहीं रहा है। नहीं हो रहा है, छींक नहीं आती, पता नहीं क्यों। अगर छींक आ जाए तो मैं बना दूँ, लेकिन कोशिश तो कर रही हूँ। ऐसा नहीं है। नहीं हो रहा है। छींकने वाला पाउडर मंगाऊंगी, उससे शायद होगा, उससे शायद हो जाएगा। लेकिन मिर्चा से ये भी नहीं होगा, ठीक ही नहीं आ रही है। कोशिश तो कर रही हूँ। नहीं हो रहा है। नहीं हो रहा है। हो जाएगा तो मैं बनाऊंगी। हो ही नहीं रहा है। नहीं, 1 मिनट। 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 1 मिन
नहीं हो रहा है, दूसरा गोदी लाती हूँ। लकड़ी भी ढूंढने गए, लकड़ी भी नहीं मिला। एक बार और ये भी लास्ट बार है, आएगा तो ठीक है, नहीं फिर पाउडर मंगाऊंगी छींकने वाला। सर्दी होगा तो इस बार वीडियो जरूर डालूंगी सर्दी का। नहीं हो रहा है, नहीं हो रहा है, बहुत कोशिश की। अब मंगाऊंगी पाउडर, उसी से छींकूंगी। आज के लिए इतना ही, क्योंकि छींक नहीं आ रहा है, छींक नहीं आ रहा, छींक नहीं होगा तो क्या, पाउडर मंगाऊंगी तब छींकूंगी। आज के लिए इतना ही, बाय बाय।